चिड़िया के घर के पास जंगल में गुलाब के दो पौधे थे। एक पर लाल गुलाब लगते थे और दूसरे पर पीले। दोनों की तितलियों से दोस्ती थी। मधुमक्खियाँ भी उनसे मिलने आ जाती। जंगल के पक्षी तो बार बार उनकी खुशबू लेने आते। मैं तो लाल गुलाब से ही दोस्ती करूँगा। चल पीले गुलाब, अपना मुंह दूसरी तरफ करो। ये सुनकर पीला गुलाब गुस्से में आ जाता है, जबकि लाल गुलाब हंसने लग जाता है। मेरे दोस्त कौवे, क्या मैं अपने पड़ोसी पीले गुलाब से ज्यादा सुंदर हूँ? तो और क्या, तुम्हारा रंग देखकर दिल खुश हो जाता है और इसका पीला रंग देखकर उल्टी आने को दिल करता है। वो लाल गुलाब फिर से हंसता है। लाल गुलाब, अगर तुम मेरी मानो तो तुम भी इससे दूर ही रहो। हम पड़ोसी भी हैं और दोस्त भी, तुम यहाँ से जाओ। कौवा वहाँ से चला जाता है। वैसे कौवे की बातों में दम तो था। पीला पीला, कौवे ने कहा, तुम्हें देखकर उल्टी आती है। मगर पीला गुलाब उसकी बात का कोई जवाब नहीं देता। मम्मा, मैं अपने दोस्त पीले गुलाब से मिलने जा रहा हूँ। जल्दी आना बेटा, फिर इकट्ठे नदी पर जाएंगे। ओके मम्मा। कुकू अपने दोस्त से मिलने चला जाता है। मैं कब से आपका इंतजार कर रहा था। तितलियाँ भी आई, मधुमक्खियाँ भी, मैना भी आई, मगर आप इतनी देर से क्यों आए? कुकू, तुम इसे छोड़ो, मेरे पास आओ। कौवे ने कहा है, मेरी खुशबू से दिल खुश हो जाता है। मैं सुंदर हूँ और ये पीला गुलाब एक फजूल का फूल है। मगर मुझे तो पीला गुलाब पसंद है। आप भी अच्छे हैं, मगर मुझे पीले वाला ज्यादा अच्छा लगता है। हर पक्षी कौवा नहीं होता जो केवल तुम्हारी ही सुंदरता की तारीफ करे। कुकू, आप मेरी खुशबू ले सकते हो। ऐसा कहते हुए पीला गुलाब लंबी सांस लेकर अपनी खुशबू बखेरता है। कल मैं अपने दूसरे दोस्तों से भी आपको मिलवाऊंगा। ये कांटा मेरी पंखुड़ी में चुभ रहा है। कुकू, प्लीज इसे यहाँ से हटा दो। मैं अभी करता हूँ लाल गुलाब। फिर जैसे ही कुकू लाल गुलाब के करीब जाता है, लाल गुलाब अपनी एक कांटेदार शाख से कुकू को घायल कर देता है। जो इस पीले गुलाब से दोस्ती करेगा उसे मैं अपने कांटे ही गिफ्ट करूँगा। तुम बुरे हो, तुम बहुत बुरे हो, मैं मम्मा को बताऊंगा। इतना गरूर अच्छा नहीं। दूसरों से जलने से अच्छा है दूसरों से दोस्ती करो, खुद को बदल लो। मेरे पड़ोसी, जिंदगी की क्या खबर रहे ना रहे, तुमसे दोस्ती और तुम्हारे दोस्तों से दोस्ती कभी नहीं। कौवे ने मेरी आंखें खोल दी हैं। वो लाल गुलाब बहुत घुमंडी हो गया था। वो अपने पड़ोसी का हमेशा दिल दुखाता। कुकू रोता हुआ घर चला जाता है। कुकू बेटा, ये क्या हुआ? आपके पंख से तो खून बह रहा है। मम्मा, वो मेरे दोस्त का पड़ोसी लाल गुलाब, उसने अपनी कांटेदार शाख से मुझे मारा। वो बहुत बुरा है। हाँ, फिर कभी उसके पास न जाना और न ही उसकी खुशबू लेना। हेलो दोस्त, मेरे लाल गुलाब, तुम केवल मेरे ही दोस्त हो। लाल और काला दो ही तो रंग हैं, तुम लाल और मैं काला। देखो तो तुम्हारा पड़ोसी कैसे जल रहा है हमारी दोस्ती से। दूर से एक इंसान को उस तरफ आता हुआ देखकर कौवा जल्दी से उड़कर पास वाले पेड़ पर बैठ जाता है। ये ठीक है, मुझे ऐसे ही लाल गुलाब की जरूरत थी। नहीं, मुझे मत तोड़ना, मैं मर जाऊंगा। मैं बहुत सुंदर हूँ। छोटा फूल मरने से डरता है। मैं मर रहा हूँ मेरे पड़ोसी। यही जीवन है। अगर वही वो पल जो तुमने मुझसे लड़ाई में गुजार दिए खुशियों से गुजार देते तो यही जीवन सदियों लंबा लगता। मुझे माफ करना मेरे दोस्त, मैं कुछ नहीं कर सकता। फिर वो इंसान लाल गुलाब को तोड़कर टोकरी में रख लेता है और वहाँ से चलता है। कालू कौवा झट से उड़कर पीले गुलाब के पास आकर बैठ जाता है। अपनी बंद होती हुई आंखों से लाल गुलाब दूर से ये देख रहा था और मरते मरते उसे एहसास हो गया था कि कौवे की बातों में आकर उसने बहुत बड़ी गलती की थी। जंगल में हर तरफ गंदगी फैल रही थी। प्लास्टिक बैग्स, खाली बोतलें और कचरा ही कचरा था, जिसे देखकर चिड़िया का बेटा और बेटी बहुत दुखी थे।
मम्मा देखें तो पहले हमारा जंगल कितना साफ था और अब हर तरफ गंदगी ही गंदगी है। अगर ऐसे ही कचरा भरता रहा तो सब पेड़ भी सूख जाएंगे और पक्षी बीमार होने लगेंगे। मगर बेटी, हम ये कचरा किसी तरह साफ भी तो नहीं कर सकते। मम्मा, अगर हम आज से ही कचरा साफ करने का काम शुरू करें तो एक न एक दिन तो साफ हो ही जाएगा। तो फिर आज से नहीं, अभी से हम हर रोज भोजन पर जाने से पहले जंगल का कुछ हिस्सा साफ किया करेंगे और फिर बाद में भोजन लेने जाया करेंगे। फिर वो तीनों मम्मा चिड़िया और बच्चे कचरा साफ करना शुरू करते हैं। मम्मा चिड़िया प्लास्टिक की बोतलें इकट्ठी करती और उन्हें एक बड़े बैग में डालती। गुड़िया प्लास्टिक बैग और कुछ शीशे की बोतलें उठा रही थी। कुकू भी अपने जंगल को साफ करने में मम्मा और अपनी बहन का साथ दे रहा था। फिर शाम होने से पहले ही वो जंगल का कुछ हिस्सा साफ करते हैं और अपना दाना लेने चले जाते हैं। रात हो जाती है। बच्चों, कल हम मुंह अंधेरे ही घर से निकल जाएंगे। मम्मा, जैसे जंगल से कचरा साफ करना जरूरी है, ऐसे ही दूसरे पक्षियों को बताना भी जरूरी है कि जंगल में जगह जगह कचरा न फेंका करें। हाँ मम्मा, अगर हम पक्षियों को बताएंगे तो फिर ही जंगल साफ हो सकेगा। सुबह हो जाती है। मम्मा चिड़िया अपने बच्चों को लेकर घर से निकलती है। वो सब खुशी खुशी उस जगह जाते हैं जहाँ से उन्होंने कल काम छोड़ा था। मगर जब वहाँ पहुँचते हैं तो जंगल का वो हिस्सा जो कल वो साफ करके गए थे फिर से कचरे से भरा हुआ था। गुड़िया और कुकू, ऐसे तो बहुत मुश्किल है। गोरी कव्वी प्लास्टिक बैग और कुछ खाली बोतलें लेकर आती है और चिड़िया के सामने फेंक देती है। गोरी बहन, रुके, मेरी बात सुने। चिड़िया, मेरे पास समय नहीं है, जो कहना है जल्दी कहो। गोरी बहन, अगर ऐसे हम अपने जंगल को गंदा करते रहे तो हमारी आने वाली नस्लें बीमार होने लगेंगी। मैं समझी कोई काम की बात करोगी और तुमने मुझसे फजूल बातें शुरू कर दी। अगर मैं कचरा यहाँ न फेंकूं तो क्या तुम्हारे घर में फेंकाऊं? गोरी बहन, जंगल में पहाड़ों के पास सरकार के बड़े बड़े डस्टबिन भी तो है। आप ये कचरा उनमें भी तो फेंक सकती हैं। मगर गोरी कव्वी चिड़िया की कोई बात सुने बिना वहाँ से चली जाती है। मम्मा चिड़िया और बच्चे भी निराश हो जाते हैं। बच्चों, आप ये प्लास्टिक बैग्स उठाओ और मैं अभी आती हूँ। फिर मम्मा चिड़िया मिठू तोते के पास जाती है। मिठू भैया, जंगल में कचरा भर रहा है, हम सबको चाहिए मिलजुल कर जंगल को साफ करें। ये कचरा कौन सा मैंने फेंका है जो मैं उठाऊं? मिठू चिड़िया की बात सुने बिना वहाँ से उड़ जाता है। फिर चिड़िया कबूतर के पास जाती है। कबूतर भैया, मैंने सोचा है कि सब मिलकर जंगल की सफाई करते हैं, क्योंकि अगर हमारा जंगल साफ होगा तो सब पक्षी बीमारियों से बच जाएंगे। मगर चिड़िया, मैं तो बीमार नहीं हूँ और ना ही मुझे कोई काम करने की जरूरत है। तुम जाओ और जाकर जंगल की सफाई खुद ही करो। ये सब सुनकर चिड़िया भी हौसला हार जाती है और वो निराश होकर वापस अपने बच्चों के पास चली जाती है। किसी ने मेरी कोई बात नहीं सुनी, कोई भी हमारे साथ मिलकर जंगल की सफाई नहीं करवाना चाहता। चिड़िया को अपने भोजन की भी खोज करना थी, इसलिए चिड़िया अपने बच्चों को साथ लेकर भोजन लेने चली जाती है। फिर ऐसे ही चलता रहा। चिड़िया और उसके बच्चे जितना जंगल साफ करते उससे ज्यादा गंदगी पक्षी फेंक जाते। गंदगी भर जाने से जंगल में मक्खियाँ भी बहुत बढ़ जाती हैं। अब तो पूरे जंगल में हर तरफ मक्खियाँ ही मक्खियाँ थीं। एक दिन गोरी और कालू का बेटा जग्गू जब सोकर उठता है तो उसके पेट में बहुत दर्द था। मम्मा, यहाँ पेट में बहुत दर्द है। कालू, जाओ और जल्दी से बुलबुल को बुला कर लाओ, मेरा बेटा कैसे रो रहा है दर्द से। फिर कालू जल्दी से जाता है और बुलबुल को बुला कर लाता है। ये तो इसे हैजा हो गया है, मैं दवा देती हूँ, मगर जब तक इस जंगल से गंदगी खत्म नहीं होगी कोई नहीं बचेगा। बुलबुल प्लीज कुछ भी करो, मेरे बेटे को बचा लो। फिर बुलबुल दवा देकर चली जाती है। मगर कुछ ही देर बाद कौवों का बेटा मर जाता है। मेरा जग्गू, मेरा बच्चा। कालू, ये सब हमारी गलती की वजह से ही हुआ है। चिड़िया ने तो कई दिन पहले ही कहा था कि सब मिलकर जंगल की सफाई शुरू करें, मगर मैंने उसकी बेइज्जती कर दी। गोरी, आज हमारा बेटा मरा है, कल किसी और का भी मर सकता है, हमें कुछ करना होगा। फिर रोते हुए कौवा और कव्वी चिड़िया के पास जाते हैं।
चिड़िया, मेरे जग्गू को हैजा हो गया था और वो मर गया। अब मैं चाहती हूँ कि किसी और का बच्चा ना मरे। मैंने इसीलिए जंगल की सफाई का काम शुरू किया था, मगर किसी ने मेरी एक न सुनी। आंटी, जब गंदगी बढ़ती है तो मक्खियाँ और कीटाणु भी बढ़ जाते हैं, जिससे बीमारियाँ फैलती हैं। जो हुआ वो बहुत बुरा हुआ। चलो हम सब मिलकर जंगल की सफाई करते हैं। फिर कौवा, कौवी और चिड़िया अपने बच्चों के साथ सब मिलकर जंगल की सफाई शुरू करते हैं। रास्ते में जाता हुआ मिट्ठू भी उन्हें काम करता हुआ देखकर वहाँ आता है और वो भी काम में लग जाता है। आहिस्ता आहिस्ता सभी पक्षी वहाँ आ जाते हैं और वो सब मिलकर काम करते हैं। वो सब थोड़ी ही देर में नदी का पानी साफ कर लेते हैं। फिर वो सब पेड़ों के नीचे से प्लास्टिक बैग्स उठाते हैं और शाम तक वो सब मिलकर पूरे जंगल को अच्छी तरह साफ कर लेते हैं। कौवे भैया, मुझे बहुत दुख है। अगर यही काम हमने पहले कर लिया होता तो आज आपका जग्गू भी हमारे साथ होता। जग्गू का नाम सुनकर गोरी फिर से रोने लग जाती है। आंटी, चुप कर जाएं, हम सब भी तो आपके ही बच्चे हैं। मैं रोज शाम को आपसे मिलने आया करूँगा। ऐसे वो सब दोबारा जंगल को गंदा ना करने का वादा करते हैं और अपने अपने घरों को वापस चले जाते हैं। प्यारे दोस्तों, आप भी अपने गली मोहल्लों को साफ रखा करें। आपका धन्यवाद।